ये देखो बच्चों, आज विवान कितने सारे खिलौने लेकर के आ गया है। ये देखो विवान के पास कौन कौन से खिलौने। विवान कौन कौन से खिलौने जरा दिखाओ हमको, दिखाओ कि खिलौना गिनाओ हमको सबसे पहले। ये देखो बच्चों, विवान के पास कितने सारे खिलौने। एक ट्रैक्टर है, और ये कौन सी कार है विवान? स्टंट करने वाली कार है क्या? इसका रिमोट कहाँ है स्टंट करने वाली कार का? इसका रिमोट तो दिखाओ। ये रहा रिमोट। ये देखो बच्चों, विवान रिमोट दिखा। अच्छा, ये क्या हुआ, खराब हो गया क्या? चलो ठीक है। ये इसका रिमोट, ये किसका रिमोट है? कौन सी कार का रिमोट है? अच्छा, और ये कौन सी कार है विवान? ये दिखाओ, ये वाली कौन सी कार है बीच में? ये वाली इससे आगे वाली। हाँ, ये कौन सी कार है दिखाओ जरा। हाँ, ये रोबोट वाली कार कौन सी है दिखाओ जरा। रोबोट के कहाँ, रोबोट कहाँ पर है? इस पे रोबोट कहाँ पर है? अरे वाह, ये देखो रोबोट वाली कार विवान के, कितनी शानदार है। और ये ट्रैक्टर कौन सा है? ये वाला ट्रैक्टर कौन सा है? अच्छा, और ये नया ट्रैक्टर कौन सा लेके आए ग्रीन कलर का? दिखाओ दिखाओ जरा दिखाओ। अरे वाह, बहुत शानदार ट्रैक्टर लेकर के आ गया विवान तो। अच्छा, कैसे चलता है? इसको चला के दिखाओ, उधर उधर चला करके दिखाओ। ये देखो बच्चों, कितना शानदार चलता है विवान ट्रैक्टर। इसकी ट्रॉली कहाँ गई? अच्छा, इसमें मिट्टी भर के लाओ ना, उधर से घर बनाते हैं मिट्टी का। इसमें वो सामने रही मिट्टी भर के, इसकी ट्रॉली लगाओ और मिट्टी भर के लाओ। चलो विवान अभी मिट्टी भरेगा, देखते हैं विवान किससे मिट्टी भरता है और घर बनाएगा। इसकी ट्रॉली को फिट करो, रुको अच्छे से फिट करते हैं इसको ऐसे यहाँ से फिट करना पड़ेगा। बस ये फिट हो गई है। चलो अब इसमें मिट्टी भरो, चलो इसमें मिट्टी भरो यहाँ से। विवान मिट्टी भर रहा है ट्रॉली के अंदर। ये देखो विवान कितने, हाँ बहुत सारी मिट्टी भर लो इसमें, बहुत सारा पावरफुल है ना ट्रैक्टर। अपने पास ट्रैक्टर बहुत सारा पावरफुल है। वाह, बहुत बढ़िया विवान मिट्टी भर रहा है इसके अंदर। चलो इसको धीरे धीरे आगे लेकर के जाओ, धीरे धीरे आराम से चलाओ। और हाँ, अरे ट्रैक्टर तो बहुत पावरफुल है ट्रैक्टर विवान का। हाँ बस सारी मिट्टी यहाँ पे खाली कर दो। इस सारे खिलौनों के पास में मिट्टी खाली कर दो, वहीं पे घर बनाएंगे बढ़िया सा। बहुत बढ़िया। हाँ, ऐसे मिट्टी सारी विवान खाली कर दो यहाँ पे। और अभी और मिट्टी लेके जानी है, बहुत सारी मिट्टी लेके जानी पड़ेगी। वापस लेके आओ ट्रैक्टर को घुमा करके, धीरे धीरे आराम से लेकर के आओ विवान। चलो बहुत बढ़िया। और अरे ट्रैक्टर पीछे चला गया, वो देखो। ट्रैक्टर को पास में लेकर के आओ, यहाँ पर रखो, यहाँ पर ट्रैक्टर को। चलो इसके अंदर मिट्टी भरो वापस। हाँ, बड़ा सा घर बनाएंगे विवान। अभी मिट्टी भर रहा है क्योंकि हमको वहाँ पर सभी खिलौनों के लिए बड़ा सा घर बनाना पड़ेगा ना। फिर सभी खिलौनों को अंदर रखेंगे हम। और वो पिकअप भी लेकर के आओ ना, पिकअप के अंदर भी मिट्टी भरो। पिकअप कहाँ गई? हाँ, इधर लाओ, इधर रखो, दिखाओ मेरे को पहले। ये देखो, इसके अंदर भी मिट्टी भर सकते हैं। ये देखो बच्चों, इसके अंदर भी मिट्टी भरेंगे आराम से। चलो मिट्टी भरो। ये बस बहुत बढ़िया। हाँ, ऐसे इसमें सारी मिट्टी भर दो। चलो इसको भी लेके जाओ, ट्रैक्टर को भी। हाँ, इसको पहले पिकअप को लेकर जाओ वहाँ पे। हाँ, इन खिलौनों के पास में मिट्टी खाली कर दो, यहीं पे खाली कर दो मिट्टी। बस बहुत बढ़िया। चलो वापस लेकर के आओ पिकअप को, वापस लेकर के आओ। बहुत बढ़िया। एक काम करो विवान, अब वो दूसरा वाला ट्रैक्टर लेकर के आओ, रेड कलर का ट्रैक्टर लेकर के आओ। चला कर ले आओ, जल्दी लेकर के आओ। अरे यार, रेड कलर का तो पहिया भी टूट गया इसका तो। चलो ट्रॉली इसके अंदर लगाओ, यहाँ पे रखो ट्रैक्टर को, यहाँ पर रख दो। इसके अंदर ट्रॉली लगा दो, ट्रॉली लेकर के आओ। हाँ, अरे यार मिट्टी गिर गई, इसको लगाओ। चलो इसके अंदर, ये बस बहुत बढ़िया। चलो इसको लेकर के जाओ, इसको खाली करके आओ आराम से। इसको खाली कर दो यहाँ पे, बहुत बढ़िया। चलो वापस लेकर के आओ अभी तो। अरे ग्रीन वाले की ट्रॉली, ग्रीन वाले के लगा दो ना, ग्रीन वाले ट्रैक्टर के ट्रॉली लगा दो। वापस घुमाओ इसको, वापस घुमा दो इसको। चलो बहुत बढ़िया। चलो अब इसमें मिट्टी भरो। बहुत बढ़िया। चलो हाँ, यहाँ सारा, अब इसको खाली करके आ जाओ। बस बहुत ज़्यादा मिट्टी हो जाएगी। बस बहुत ज़्यादा मिट्टी हो जाएगी। चलो। हाँ बस यहाँ पे खाली कर दो। ये कितनी सारी मिट्टी हो गई, अब तो कितने सारे खिलौने भी हो गए। विवान अभी सारे खिलौनों से घर बना देगा, और अपने मिट्टी इकट्ठी कर रहा था कि वो अभी अपना मिट्टी से घर बनाएगा। अरे विवान, अभी तो पत्थर लाने पड़ेंगे ना। चलो पत्थर लेकर के आते हैं।
चलो विवान अब पत्थर भरो, मिट्टी तो बहुत हो गई है, पत्थर भर भर के ले जाने पड़ेंगे वहाँ पे घर बनाने के लिए। हाँ यहाँ से पत्थर भर लो, ट्रैक्टर के अंदर पत्थर भर लो, यहाँ से थोड़े थोड़े पत्थर भरो। बहुत बढ़िया, विवान यहाँ पत्थर भर रहा है। ये देखो बच्चों, आप उसके विवान के सारे खिलौने उधर पड़े हुए हैं, यहाँ से विवान पत्थर भर रहा है। हाँ भरो, जल्दी भरो जल्दी भरो, लेट हो रहा है, फिर अपने को घर बनाना है, अपने सारे खिलौने उसके अंदर रखेंगे। ट्रैक्टर के अंदर भर दो सारे खिलौने। ट्रैक्टर अभी विवान के नया ट्रैक्टर लाया, बहुत पावरफुल ट्रैक्टर है विवान के ये वाला। हाँ बड़े बड़े पत्थर भरो ना जल्दी से, बड़े बड़े पत्थर, अपने पास बहुत सारे पत्थर है। ये देखो बच्चों, विवान के पास बहुत सारे पत्थर है, घर बनाने के लिए बहुत सारे पत्थर इकट्ठे किए विवान ने। और हाँ यहाँ से ले आओ पत्थर, रखो ट्रैक्टर के अंदर रख दो। अच्छा स्टंट मार रहा है क्या ट्रैक्टर? चलो चलो ट्रैक्टर को जल्दी ले जाओ, उधर खाली करके आओ, सारे पत्थर खाली करके आओ, जल्दी जल्दी चलाओ जल्दी चलाओ। हाँ ऐसे चलाओ, हाँ बस यहाँ पे खाली कर दो, यहाँ पे खाली कर दो, फिर और लेके जाने हैं अभी तो खिलौने, और पत्थर लेके जाने पड़ेंगे बहुत सारे, खाली कर दो बस बस। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। विवान बहुत समझदार हो गया। चलो वापस लेकर के आओ ट्रैक्टर को, खाली कर दिया सारा? ठीक है, चला के लेके आओ वापस। धीरे धीरे चलाना, बहुत ज़ोर से मत चलाना, एक्सीडेंट हो जाएगा नहीं तो। अरे बस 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 बस, रुको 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 रुको। हाँ यहीं पे सारे पत्थर भरो, और भरो जल्दी भरो जल्दी भरो। हमको अभी बहुत सारे पत्थर लेके जाने पड़ेंगे, क्योंकि घर बनाने के लिए बहुत सारे पत्थर चाहिए होते हैं। अरे वाह बहुत बढ़िया। अच्छा सीमेंट भी लाना पड़ेगा क्या? अरे सीमेंट कहाँ मिलेगी? चलो सीमेंट को ऑर्डर करो। अच्छा सीमेंट भी लानी पड़ेगी क्या? मिट्टी पर पानी डालो। अच्छा सीमेंट में पानी डालना पड़ता है? पानी डालो बन जाएगी सीमेंट। अच्छा अच्छा, चलो चलो जल्दी भरो जल्दी भरो। अच्छा अच्छा, चलो चलो आराम से चलो, धीरे जाने दो जाने दो जाने दो, ट्रैक्टर को जाने दो। बहुत बढ़िया। हाँ यहाँ पे खाली कर दो ट्रॉली को, बस बस। अभी विवान के घर बनाएंगे, बहुत बढ़िया। सभी बच्चों देखना कितना अच्छा शानदार घर बनता है अभी। और वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों। चलो चलो चलो, आने दो आने दो आने दो। यहाँ पर मिट्टी में कितना अच्छा लग रहा है। हो गया अपना बहुत सारे, अब तो बहुत सारे पत्थर हो गए ना विवान? हाँ, बहुत सारे पत्थर हो गए ना? हाँ, हो गए, उधर लेके जाते हैं। अच्छा अच्छा, चलो ठीक है। मिट्टी के पास लेके जाते हैं। हाँ चलो थोड़े से पत्थर और ले लो, जल्दी ले लो, फिर उधर लेके चलते हैं मिट्टी के पास में। हाँ। चलो जल्दी भरो। चलो ठीक है बस, चलो अब चला के लेके चलो, चला के लेके चलो, ट्रैक्टर को चला के ले जाओ। चलो, अरे ट्रॉली खुल गई ना, वापस सही से लगाओ, ट्रॉली खुल गई है। चलो अब चलो, हाँ चलो अपने खिलौनों के पास में। हाँ ये सारे सारे पत्थर लेकर के चलो। रास्ता बहुत ख़राब है, रास्ता बहुत ख़राब है विवान। अरे धीरे धीरे चलो, आराम से चलो, ट्रैक्टर को एक्सीडेंट हो जाएगा। चलो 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 चलो। विवान ट्रैक्टर को लेकर के जा रहा है बहुत फास्ट। अरे धीरे चलो विवान, धीरे चलो, एक्सीडेंट हो जाएगा। चलो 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 चलो, आने दो ट्रैक्टर को, आने दो। अरे मिट्टी आ गई बहुत सारी यहाँ पर, तो यहाँ से तोड़ के निकाल दो, उठा के निकाल दो ट्रैक्टर को, बाकी मिट्टी में फंस जाएगा विवान। अरे बाप रे, बहुत पावरफुल ट्रैक्टर है। आप देखो बच्चों, मिट्टी में से भी ट्रैक्टर निकल रहा है। उठा के निकाल दो विवान, तोड़ के निकाल दो। चलो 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 चलो, विवान ट्रैक्टर को पूरा, विवान कितना पावरफुल है, ट्रैक्टर को उठा लिया है। अपने मिट्टी के पास में रख दो, सारे खिलौने के पास में। हाँ यहाँ पे रख दो विवान। देखो विवान वहाँ से पत्थर लेकर के आ गया है अभी अपने घर बनाने के लिए। अरे अरे विवान टूट जाएगा ऐसे तो, ऐसे मिट्टी के पास में रख दो विवान। बस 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 बस, दिखाओ। चलो विवान ने क्या क्या इकट्ठा किया है। देखो इतनी सारी मिट्टी हो गई, इतने सारे पत्थर हो गए। चलो अभी मिट्टी को इकट्ठा करो, मिट्टी से घर बनाओ छोटा सा, ऐसे लाइन सा, ऐसे ऐसे घर बनाओ, ऐसे मिट्टी को इकट्ठा करो। रोड बना लो। अच्छा रोड बना रहे हो क्या ट्रैक्टर के लिए? अच्छा ठीक है, चलो रोड बना दो ट्रैक्टर के लिए। अभी सारे इतनी सारी गाड़ियाँ आएगी, फॉर्च्यूनर ट्रैक्टर और रिमोट कंट्रोल वाली कार सब आएगी, तो इसके लिए घर बनाना पड़ेगा ना विवान को। चलो ठीक है, घर बना दो। अच्छा ठीक है, रोड बना दो पहले, फिर घर बनाएंगे। बहुत बढ़िया। कौन सी रोड बना रहे हो विवान? ये
सीमेंट वाली रोड बना रहे हो क्या? चलो मैं बना लूँ। अच्छा हाईवे वाली है। अच्छा, हाईवे वाली रोड बना रहे हो क्या? उसके बाद बनाऊंगा तालाब। अच्छा अच्छा, चलो ठीक है, बना दो। चलो ठीक है बच्चों, और वीडियो दे ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, विवान के चैनल को, और वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों।